طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقيل। भाई सुफियान यार कहाँ रह गया था यार तू यार, इतनी देर से मैं परेशान हो रहा हूँ। कहाँ रह गया, कहाँ रह गया? कुछ नहीं भाई यार, बिल्ली रास्ता काट गई थी हमारे, दूसरे रास्ते से आया हूँ। सुफियान यार तुझे कितनी बार समझाना पड़ेगा यार। क्या? क्या है भाई ये सब भाई फालतू के लिए। बिल्ली रास्ता काट गए, दूसरे रास्ते से जाओ, कैची चलाओ, घर में झगड़ा हो, क्या है भाई ये? सबसे एंटी वाला बताऊं भाई सुफियान, जा नमाज फोड़ कर, समझा? जा नमाज फोड़ करके रहोगे तो शैतान नमाज पढ़ लेगा। अरे तो भाई पढ़ने दो यार शैतान को नमाज। क्या है यार ये सब चीजें, कुछ समझ में ही नहीं आती यार। हाँ भाई, जाना मत फोड़ करने वाला। और भी बहुत है यार, अनगिनत है यार, पूछो ही मत कितने। एक तो ये उल्लू अगर तुम्हारे घर के ऊपर आन के बैठे का तो नहुसत आती है। और वह बहुत है यार, पूछो ही मत कितने हैं। हदीस में सिर्फ दो चीजों का जिक्र किया, एक तो कुत्ते के रोने का और गधे के चिल्लाने का।